الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى في مقام آخر الطيبات للطيبين الطيبون للطيبات وقال الله تعالى في مقام آخر هن لباس لكم وأنتم لباس لهن وقال الله تعالى في مقام آخر الرجال قوامون على النساء وقال الله تعالى في مقام آخر نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله وقال الله تعالى في مقام آخر وعاشروهن بالمعروف وقال الله تعالى في مقام آخر ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة وقال الله تعالى في مقام آخر فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وفي رواية أخرى فمن رغب عن سنتي فليس مني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم جی رب نواز صاحب آپ دلہن کے والد بھی ہیں اور وکیل بھی ہیں آپ بتائیے کیا آپ نے مسمات حبیبہ بانو کو جو بیٹی ہیں رب نواز صاحب کی محمد عبد الواحد جو بیٹے ہیں محمد ابراہیم کے ان کے نکاح میں بعوض حق مہر 10,000 روپیہ بمطابق شریعت محمدی سامنے شرگواہوں کے بچی کو ان کے نکاح میں پیش کیا محمد الواحد صاحب کیا آپ نے مسمات حبیبہ بانو کو جو بیٹی ہیں رب نواز صاحب کی اپنے نکاح میں بعوض حق مہر 10,000 روپیہ بمطابق شریعت محمدی سامنی شرگاہوں کے
अपने निकाह में बच्ची को कबूल किया। दोबारा पूछता हूँ, अब्दुल वाहिद साहब, क्या आपने मुसम्मात हबीब बानो को, जो बेटी हैं रब नवाज साहब की, अपने निकाह में बईबस हक में 10,000 रुपया व मुताबिक शरीयत मुहम्मदी सामने शरगाहों के, आपने उस बच्ची को अपने निकाह में कबूल किया? बारक अल्लाह लक व बारक अलैक व जमा बैनकुम व फी खैर। अल्हम्दुलिल्लाह व कफा व सलामुन अला इबादिल्लज़ीन इस्तफा, अम्मा बाद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا أشد حبا لله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى आल सैयदना मुहम्मद वबारक वसल्लम। इंसान का जिस्म मुख्तलिफ आज़ा से बना है और हर उज्व का अपना काम है। आँख का काम देखना, ज़बान का काम बोलना, कान का काम सुनना, दिमाग का काम सोचना और दिल का काम है मोहब्बत करना। दिल बहरे मोहब्बत है, मोहब्बत ये करेगा, लाख इसको बचा तू ये किसी पर तो मरेगा। आँख देखे बगैर नहीं रह सकती, इसी तरह दिल भी मोहब्बत किए बगैर नहीं रह सकता। हाँ, ये अलग बात है कि अगर मोहब्बत अल्लाह से होगी तो दिल मुनव्वर होगा और अगर मोहब्बत मखलूक से होगी तो दिल स्याह होगा। पत्थर से हो, खुदा से हो या फिर किसी से हो, आता नहीं है चैन मोहब्बत किए बगैर। जिस तरह एक कमरे में यह तो रोशनी होगी, अगर रोशनी नहीं तो अंधेरा ज़रूर होगा, इसी तरह इस दिल के कमरे में यह तो अल्लाह की मोहब्बत की रोशनी होगी, अगर वो नहीं तो मखलूक की मोहब्बत का अंधेरा ज़रूर होगा। और अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि मेरे बंदे अपने दिल को मेरे मोहब्बत से भर लो। चुनाचे क़यामत के दिन अल्लाह ताला बंदे से उसका दिल मांगेंगे। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, यौम ला यनफ़ऊ मालुम वला बनून। क़यामत के दिन ना माल काम आएगा ना बेटे काम आएंगे, इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम, जो समरा हुआ दिल आया वो दिल उसे काम आएगा। आज दुनिया में हम घर से बाहर निकलने लगते हैं तो चेहरा धोते हैं, और जी मैले मुंह से कैसे बाहर निकलें, हर बंदा देखेगा तो मुंह तो धो लेना चाहिए। जिस शक्ल को इंसानों ने देखना है उसको धोने का इतना अहतमाम, और जिस दिल को अल्लाह ने देखना है उस दिल को धोने का अहतमाम ही नहीं होता। उस दिल पर गुनाहों के कितने दाग लग गए उसको कोई नहीं देखता। कपड़े पर हल्का सा दाग लग जाए औरतें फौरन कहती हैं, जी आप कपड़े बदल लें, दाग अच्छा नहीं लगता। भाई कपड़े का दाग इतना बुरा नहीं होता, दिल का दाग ज़्यादा बुरा होता है, और हम दिल के दाग पर ध्यान ही नहीं देते। नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब कोई बंदा गुनाह करता है उसके दिल पर एक नुक्ता लग जाता है स्याह, अगर तौबा कर ले वो नुक्ता धुल जाता है, और अगर दूसरा गुनाह कर ले तो एक नुक्ता और लग जाता है, हत्ता के नुक्ते लगते लगते दिल इंसान का बिल्कुल स्याह हो जाता है। तो हमें अपने दिल पर मेहनत करनी चाहिए ताकि ये दिल संवर जाए और अल्लाह ताला इस दिल को कबूल फरमा ले। आपने देखा होगा औरतें घर में रोज़ाना तकरीबन 2 से 3 घंटे सफाई में लगा देती हैं, कभी झाड़ू दे रही हैं, कभी वैक्यूम क्लीनर चला रही हैं, कभी डस्टिंग हो रही है, कभी कुछ हो रहा है। क्यों 2-3 घंटे लगाती हैं सफाई में? औरत जवाब देगी, जी अगर घर गंदा होगा तो मेरा खाविंद मुझसे नाराज़ होगा। भई अगर दुनिया का घर गंदा हो तो खाविंद नाराज़ होता है, अगर इंसान के दिल का घर गंदा हो तो अल्लाह ताला भी नाराज़ होते हैं। अल्लाह चाहते हैं मेरे बंदे तो मेरे घर को साफ रख ले। ये दिल अल्लाह का घर है, अल्लाह का कोठा है। हदीस मुबारक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ला यसौनी अर्जी वला समाई, न मैं ज़मीनों में समाता हूँ
न मैं आसमानों में समाता हूँ, मैं मोमिन बंदे के दिल में समा जाता हूँ। अर्दो समा कहाँ तेरी वसअत को पा सके, एक मेरा दिल ही है कि जहाँ तू समा सके। हम जो काबा को कहते हैं बैतुल्ला तो क्यों कहते हैं? माज़ल्ला को अल्लाह ताला वहाँ रहते हैं? नहीं नहीं नहीं, बल्कि अल्लाह ताला की तजल्लियात ज़ातिया वहाँ पर वारिद होती हैं, इसी उस कमरे को बैतुल्ला कह दिया जाता है। इसी तरह जब इंसान अपने दिल को संवार लेता है तो अल्लाह ताला की तजल्लियात ज़ातिया बंदे के दिल पर वारिद होती हैं। ये दिल भी इंसान का होता है मगर अल्लाह का घर बन जाता है। अल्लाह इस दिल में आ जाते हैं, अल्लाह इस दिल में समा जाते हैं, सच कहूँ अल्लाह इस दिल में छा जाते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, हमने कोई दुनिया में ऐसा बशर नहीं बनाया, कल्बैन फी जौफी, कि जिसके सीने में हमने दो दिल बनाए हों, कि एक दिल तो रहमान को दे दो और दूसरा दिल नफ्स और शैतान को दे दो। अल्लाह फरमाते हैं ना ना ना, दिल एक है और एक ही के लिए है। जब अल्लाह ने दिल ही एक बनाया है और उसको अपने के लिए वक्फ फरमा दिया है, अब इस दिल को अल्लाह के हवाले करने की जरूरत है। तालिब इल्म के जहन में सवाल पैदा होता है, जब दिल अल्लाह का घर है तो अल्लाह इसमें क्यों नहीं आ जाते? भाई आप बताएं, आप अगर किसी गंदी जगह को देखें तो वहां बैठना पसंद करते हैं? हमने तो देखा कि कुत्ता भी जिस जगह बैठना होता है ना, वहां दुम से जगह को साफ करता है फिर बैठता है। अगर जानवर भी बैठने वाली जगह को साफ पसंद करते हैं, इंसान भी जगह को साफ पसंद करते हैं, तो अल्लाह ताला भी चाहते हैं कि मेरे घर को साफ करो फिर मैं यहां आऊंगा। तालिबे इल्म के ज़हन में फिर सवाल पैदा होता है कि जब दिल अल्लाह का घर है तो अल्लाह इसको खुद ही क्यों नहीं साफ कर देते, बंदे के जिम्मे क्यों लगाया? उलमा ने इसका जवाब दिया कि जब किसी को घर किराए पर दिया जाए ना, तो फिर उसको साफ रखना मालिक की जिम्मेदारी नहीं होती, किराएदार की जिम्मेदारी होती है। मालिक पहले ही बता देता है भाई मेरे घर को साफ रखना, इस्तेमाल करना है तो, अगर आपने गंदा कर दिया मैं उठा दूंगा आपको। तो जिस तरह किराएदार को घर साफ रखना ज़रूरी है, अल्लाह ने यह दिल कुछ वक्त के लिए हमें इस्तेमाल के लिए दे दिया, अब इसको साफ करना भी हमारी जिम्मेदारी है। हदीस मुबारक में आता है, अगर किसी घर में या कमरे में किसी जिंदा की तस्वीर हो, इंसान की जानवर की, तो रहमत का फरिश्ता उस जगह पे दाखिल नहीं होता। अब आप सोचिए कि अगर किसी जिंदा की तस्वीर है किसी कमरे में घर में, रहमत का फरिश्ता वहां दाखिल नहीं हो सकता, अगर किसी के दिल में किसी इंसान की तस्वीर छपी होगी तो फिर अल्लाह की रहमत उस दिल में आना कैसे पसंद करेगी? पिछली आदत तला भी चाहते हैं कि मेरे बंदे तो अपने दिल को साफ कर दे, जब तूने साफ कर लिया तो मैं इसको नूर से भर दूंगा। आप किसी के पास दूध लेने के लिए जाते हैं मगर बर्तन मैला होता है, गंदा होता है, तो दूध देने वाला दूध नहीं डालता, वो कहता है भाई बर्तन साफ लेके आओ। अगर गंदे बर्तन के अंदर एक बंदा दूध डालना पसंद नहीं करता, अल्लाह ताला भी गंदे दिलों के अंदर अपने नूर को डालना पसंद नहीं फरमाते। अल्लाह भी कहते हैं मेरे बंदे बर्तन को साफ कर दे, फिर मैं भी इसी को नूर से भर दूंगा। अब इस बर्तन को हमें साफ करना है, कैसे साफ करें? अल्लाह अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह के जिक्र से इंसान का दिल साफ होता है। दिल के अंदर जो दुनिया की मोहब्बतें होती हैं सब खत्म हो जाती हैं। कुरान मजीद की आयत है, इन्नल मलूक इज़ा दखलू क़रियतन अफसदूहा वजअलू अइज़्ज़त अहलिहा अज़िल्ला। ज़ाहिरी मानी तो ये है कि जब मलका बिल्कीस ने अपने असम्बली मेंबरों से पूछा कि सुलेमान इस्लाम का ख़त आया है मैं क्या करूं, तो उन्होंने कहा था फंदुरी माज़ा तअमुरीन, कि मलका सलामत कदम उठाएं हम आपके साथ हैं। ये पुराना दस्तूर चला आ रहा है, शुरू से लोग यही कहते आए हैं साथ वाले।
मगर वो औरत समझदार थी, उसने कहा नहीं, जब बादशाह किसी बस्ती में दाखिल होते हैं फसाद मचा देते हैं और वहाँ के जो मुअज्जिज़ होते हैं उनको निकाल के उस बस्ती से जलील कर दिया करते हैं। ये तो हैं इस आयत के ज़ाहरी मानी। हज़रत अक़दस थानवी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि इस आयत में बेहतरीन तमसील मौजूद है। तमसील का क्या माना कि अगर हम मुलूक से मुराद मालिक मुल्क अल्लाह का नाम लें और करिया से मुराद दिल की बस्ती ले लें, फिर इसके माना यूं बनेंगे इन्नल मुलूक का इजादा खलू करियतन, जब अल्लाह का नाम किसी इंसान के दिल की बस्ती में दाखिल हो जाता है अफसदूहा इनकलाब मचा देता है वजालू इज्जत अहलिहा अजिल्ला, और दुनिया जो पहले से वहां मुअज्जिज़ होती है उसको जलील करके दिल से निकाल दिया करता है। तो अल्लाह का नाम इंसान के दिल को साफ कर देता है और माँ सिवा की मोहब्बतों से दिल को खाली कर देता है। इसी तरह ला इलाहा इल्लल्लाह का जो जिक्र किया जाता है ये भी इसी तरह है जैसे कोई झाड़ू दे तो जगह साफ हो जाती है। ये ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र एक झाड़ू की मानिंद है जो इंसान के दिल को साफ कर देता है। हम अपने दिल को साफ करें फिर अल्लाह ताला से दुआ मांगें, हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई, अब तो आजा अब तो खलवत हो गई। और ये काम हमें करना पड़ेगा, कोई और नहीं करेगा। और अगर हम इसमें सुस्ती करेंगे तो ये दिल की जुल्मत बढ़ जाती है हत्ता कि इंसान का दिल सख्त हो जाता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला बनी इसराइल के बारे में फरमाते हैं फतौला अलैहिमुल अमद फकसत कुलूबहुम, उन पर एक तवील मुद्दत गफलत की गुजर गई, उसका नतीजा ये निकला कि अल्लाह ने उनके दिल को सख्त कर लिया। तो जब गफलत का लंबा अरसा गुजर जाता है तो दिल सख्त हो जाता है, बिल्कुल धरई जमीन की मानिंद। अगर कुछ अरसा खेती न की जाए तो जमीन सख्त हो जाती है। इसी तरह अगर दिल पर मेहनत न की जाए तो कुछ अरसे के बाद दिल की जमीन सख्त हो जाती है, और यह दिल कितना सख्त होता है पत्थर से भी परे पार हो जाता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं बनी इसराइल को सुम्मा कसत कुलूबुकुम मिन बादे ज़ालिक, फिर इसके बाद तुम्हारे दिल सख्त हो गए, फहिया कल हिजारा, पत्थरों की मानिंद हो गए, औ अशद्दु क़सवा, बल्कि पत्थरों से भी ज्यादा सख्त हो गए। फिर अल्लाह ने आगे दलील बयान फरमाई फ़इन्ना मिनल हिजारति लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार, के पत्थरों से तो चश्मे जारी हो जाते हैं, वइन्ना मिनहा लमा यशक्ककु फयख्रुजु मिनहुल माअ, बाद पत्थर टूटते हैं और उनमें से पानी निकल आता है, वइन्ना मिनहा लमा यहबितु मिन खशयतिल्लाह, और बाद पत्थर अल्लाह के खौफ से कांप जाते हैं। ए इंसान, जब तेरा दिल पत्थर होता है ये अल्लाह के खौफ से नहीं कांपता, ये पत्थरों से भी परे पार हो जाता है। एक शख्स हसन बसरी रहमतुल्लाह के पास आया, हजरत पता नहीं क्या हमारे दिल सो गए। पूछा भी क्यों ऐसे कह रहे हो, हजरत आप दर से कुरान देते हैं हम सुनते हैं तो हमारे दिलों पे असर कोई नहीं होता, तो लगता है कि हमारे दिल सो गए। हजरत ने फरमाया भाई अगर दर से कुरान का दिल पे असर नहीं होता ना तो ये ना कहो दिल सो गए, ये कहो दिल मो गए, मर गए। वो नौजवान हैरान होकर पूछने लगा हजरत ये दिल मर कैसे गए। हजरत ने फरमाया देखो जो सोया हुआ जाए, जो सोया हुआ हो उसको झंझोड़ा जाए तो वो जाग उठता है, जो झंझोड़ने से ना जागे वो सोया हुआ नहीं वो मोया हुआ होता है। अगर दरसे कुरान इंसान सुने तो ये तो बंदे को झंझोड़ने वाली बात होती है ना, फिर भी इंसान का दिल ना जागे तो ये दिल सोया हुआ नहीं ये दिल मोया हुआ है। तो दिल पर मेहनत करनी जरूरी है, क्योंकि अल्लाह ने इसी को क्यामत के दिन हमसे मांगना है। अल्लाह ताला दिलों के व्यापारी हैं, फरमाते हैं कि क्यामत के दिन न इंसान का माल काम आएगा न बेटे काम आएंगे, इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम, जो समरा हुआ दिल लाया वो दिल काम आएगा। इसका मतलब ये कि हमें अपने दिलों को संवारने की जरूरत है, और जिस बंदे का दिल संवर जाता है वो अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाता है। नबी रसूल ने इरशाद फरमाया इन अल्लाह ला यंज़ुरु इला सुवरिकुम, बेशक अल्लाह ताला नहीं देखते तुम्हारी शक्लों सूरतों को, वला इला अमवालिकुम, और अल्लाह नहीं देखते तुम्हारे माल पैसे को,
वलाकी यंदुरु इला कुलूबकुम व आमालकुम, वो देखते हैं तुम्हारे दिलों को और तुम्हारे आमाल को। तो हमारे दिलों को अल्लाह देखते हैं, इसलिए दिलों को संवारने की जरूरत है, दिलों को धोने की जरूरत है। ये दिल अल्लाह की याद से लबरेज हो जाएं और ये दिल हर वक्त अल्लाह की तरफ मुतवज्जिह रहें। अनाबत इलल्लाह, रजू इलल्लाह, इसी को कहते हैं कल्ब मुनीब, इसी को कहते हैं कि दिल की तवज्जो अल्लाह ही की तरफ रहे हर वक्त। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह हश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना, अल्लाह ने मोमिनों से उनके जान और माल को जन्नत के बदले में खरीद लिया है। मुफस्सरीन ने यहाँ इल्मी नुक्ते लिखे हैं, वो फरमाते हैं कि अल्लाह ने यह नहीं कहा कि मैंने जन्नत को बेच दिया है जान और माल के बदले, इसलिए कि बेचता है इंसान अपनी चीज को दो वजूहात से, या तो हाजत जरूरत होती है तो चीज बेच के पूरी कर लेता है, ओ जी कर्जा देना है चलो गाड़ी बेच देते हैं, ओ जी बंदा लेने वाला पैसे तंग कर रहा है चलो मकान बेच देते हैं। तो इंसान अपनी चीज को बेचकर अपनी हाजत को पूरी कर लेता है, या फिर ज्यादा फायदे की तवक्को होती है तो चीज को बेचता है। प्लाट खरीदा था 50 लाख का, अब उसकी कीमत लग गई 1 करोड़ रुपया, अच्छा जी प्लाट को बेच देते हैं कीमत अच्छी लग रही है। अब ये दोनों बातें अल्लाह की शान में मुमकिन ही नहीं, ना अल्लाह को कोई एहतियाज है कि वह जन्नत को बेचे, ना अल्लाह को किसी से ज्यादा फायदे की उम्मीद है कि वो अपनी जन्नत को बेचे। अल्लाह ने बेचने का लफ्ज ही इस्तेमाल नहीं किया, अल्लाह ने बात का अंदाज ही और इख्तियार फरमाया कि अल्लाह ने मोमिन के जान और माल को जन्नत के बदले खरीद लिया है। बात तो समझ आ गई, लेकिन एक सवाल तालिब इल्म के ज़हन में पैदा होता है कि जब अल्लाह ने खरीदना ही था तो फिर बंदे का दिल अल्लाह का घर था, तो चाहिए था कि अल्लाह इसका भी तज़किरा करते कि मैंने बंदे से दिल भी खरीद लिया। क्योंकि हमारे पास जब कभी पैसे थोड़े जमा हो जाते हैं ना, तो सबसे पहला काम बच्चा ये करता है अपना घर खरीदता है, और जी किराए से जान छूटेगी, अपना घर होना चाहिए। औरतें भी कमेटी डालती हैं और चाहती हैं कि उस घर अपना हो, तो जब पैसे हो तो पहले घर खरीदा जाता है। अल्लाह ने खरीदना था तो जान और माल क्यों खरीदे भाई, दिल को खरीदते जो घर है अल्लाह का। अल्लाह ने दिल का तो तज़किरा ही नहीं किया। मुफस्सरीन ने इसका भी जवाब दिया, वो फरमाते हैं कि देखो अल्लाह ताला ने कहा कि मेरे बंदे तेरा दिल तो मेरा घर है, इसको मैंने अपने लिए वक्फ कर दिया है, और जो वक्फ की जायदाद होती है ना फिर उसकी ब्याह शिरा की इजाज़त नहीं होती, वो तो वक्फ हो चुकी है। ऐ बंदे तेरा दिल मेरे लिए वक्फ हो चुका, ये तो है ही मेरा, अब इसके खरीद फरोख की तो बात ही नहीं हो सकती, इसके बाद तेरे पास माल और जान बाकी बचा, मैंने जन्नत के बदले उसको भी खरीद लिया है। तो दिल तो है ही अल्लाह का, इसलिए इस दिल को अल्लाह के हवाले कर दीजिए और कोशिश ये करें कि नेक आमाल के जरिए से दिल मुनव्वर हो जाए। और आज हमने इस दिल को ट्रैश कैन बनाया हुआ है। नौजवान घर से निकलता है, इधर नजर पड़ती है इसकी भी मोहब्बत दिल में आ गई, इधर नजर पड़ी इसकी भी मोहब्बत दिल में आ गई, जिधर नजर उठती है उसी की मोहब्बत दिल में। ये दिल है या ट्रैश कैन है? ट्रैश कैन होता है वो टोकरी जिसमें इंसान टिश्यू पेपर वगैरह इस्तेमाल शुदा चीजें फेंक देता है। तो हम भी जिस पर नजर पड़ती है उसी की मोहब्बत दिल में आ जाती है। तो इस दिल को हम दिल बनाएं, अगर हम इस दिल पर मेहनत नहीं करेंगे तो ये दिल नहीं होगा, ये फिर इंसान के सीने में सिल होगी, सिल बन जाएगा। अल्लाह ताला हमारे दिलों को सिल बनने से महफूज फरमाए और हमारे दिलों को अपने नूर से मुनव्वर फरमाए। नबी के सामने इरशाद फरमाया, इन फिल जसद बनी आदम अल मुज़गा, कि बनी आदम के जिस्म में गोश्त का एक लोथड़ा है, इज़ा फसदत फसदल जसद कुल्लू, जब वो बिगड़ता है तो पूरे जिस्म के आमाल बिगड़ जाते हैं, और जब वो संवरता है तो पूरे जिस्म के आमाल संवर जाते हैं। अला वही अल कल्ब, जान लो उसका नाम दिल है। तो दिल के संवरने से इंसान संवरता है और दिल के बिगड़ने से इंसान बिगड़ता है।
इसलिए दिल पर मुनसर है मामला सारा। एक होती है इंसान की बसारत, वो होती है आंखों की बिनाई। एक होती है इंसान की बसीरत, वो होती है दिल की बिनाई। अगर इंसान गुनाह करता रहे तो अंधा हो जाता है, जिस तरह इंसान की आंखें अंधी हो जाती हैं। अब आंखें अंधी हो तो रास्ता नजर नहीं आता, तो जिसका दिल अंधा होता है उसको भी हिदायत का रास्ता नजर नहीं आता। और असली अंधापन दिल का अंधापन है। अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बारे में कुरान मजीद में फरमाया, इन्नहुम कानू कौमन अमीन, अंधी कौम थी। अब अंधी कौम से क्या मुराद? सारी इन आंखों से नाबीना थी? नहीं नहीं नहीं, आंखों से बीना थी, दिल की नाबीना थी। इसलिए अल्लाह ने उनको कहा कि वो तो अंधी कौम थी। और सच्ची बात है कि अंधापन दिल का ही होता है। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाते हैं, फइन्नहा ला तअमल अबसार, और आंखें अंधी नहीं होती, वलाकिन तअमल कुलूबुल्लती फिस्सुदूर, ये तो सीनों के अंदर दिल अंधे हो जाते हैं। आज हमारे दिल अंधे हैं और हम अपनी जिंदगी गुजारते फिर रहे हैं। दिल पत्थर बने हुए हैं और हम अपनी जिंदगी गुजारते फिर रहे हैं। इस पर मेहनत की जरूरत है। जब मेहनत करेंगे तो इस दिल में अल्लाह की मोहब्बत आएगी, फिर अल्लाह इसको मोहब्बत की नज़र से देखेंगे। एक अजीब बात है कि अल्लाह ताला ने कोह तूर पे तजल्ली डाली, जालहु दक्का व खर्र मूसा सायका, तो जिस पहाड़ पे तजल्ली पड़ी चोटी पर वो बिल्कुल जल के कोयला बन गई। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अल्लाह ने कोह तूर देखने का मौका नसीब किया, तो मैंने देखा कि वहां बड़ी बड़ी चट्टाने, यानी हाथ में नहीं आती, इतनी बड़ी बड़ी चट्टाने, और आप उसको एक उंगली पे उठा सकते हैं। जैसे जले हुए कोयले का वजन नहीं होता, उन चट्टानों का जलने के बाद वजन ही खत्म हो गया है। एक उंगली पे उस पूरी चट्टान को यूं आप ऊपर उठा लें। लोग कहते हैं कि जी कोह तूर जल के सुरमा बन गया था। वाकई सुरमा बन गया था, कोयला बन गया था। उस चट्टान को आप हाथ से यूं मलें तो वो बिल्कुल सुरमा बन जाएगी। तो किसी ने कोह तूर से पूछा कि भाई अल्लाह ने तेरे ऊपर तजल्ली डाली थी तो तू सुरमा क्यों बन गया, रेजा रेजा क्यों हो गया? पहाड़ ने जवाब दिया था कि अगर मैं अपनी हैसियत पे कायम रहता तो अल्लाह की तजल्ली मेरे ऊपर पड़ती और मेरी ऊपर की सतह से टकरा कर वापस चली जाती, जैसे रोशनी ऊपर की सतह से टकरा के वापस आ जाती है, मुनक्किस हो जाती है। तो जब अल्लाह ने मेरी तरफ मोहब्बत की नज़र से देखा, तजल्ली डाली, तो मैंने सोचा मेरी किस्मत जागी, मैं रेजा रेजा बन जाता हूं, अब उस तजल्ली को मेरे एक एक जर्रे में मिलने का मौका मिल जाएगा। चुनाचे हर हर जर्रे को अल्लाह की तजल्ली पाने का मौका मिल गया, इसलिए कोह तूर जो है वो रेजा रेजा हो गया था। मगर अजीब बात है कि अल्लाह की तजल्ली पड़ी, कोह तूर रेजा रेजा हो गया, और अल्लाह की तजल्ली बंदे के दिल पे पड़ती है और बंदे का दिल रेजा रेजा नहीं होता। अल्लाह ने इस दिल को ये महारत दी है, ये सलाहियत दी है, ये अल्लाह की तजल्ली को बर्दाश्त कर लेता है। हजरत मुफ्ती मुंतकी उस्मानी दमत मरगातम फरमाते हैं, बसा लेना किसी को दिल में दिल का ही कलेजा है। दिल का कलेजा का मतलब यह कि यह दिल का ही कारनामा है। आसान समझने के लिए मैं यूं पढ़ देता हूं, बसा लेना किसी को दिल में दिल का कारनामा है, पहाड़ों को तो बस आता है जल का तूर हो जाना। पहाड़ तो बस जल के तूर बन जाते हैं, ये दिल में किसी को बसा लेना ये दिल का ही कमाल है। तो बंदे का दिल का कमाल देखें कि अल्लाह की मोहब्बत दिल में आती है, तजल्ली आती है और बंदे का दिल उसको बर्दाश्त कर जाता है। मैंने किताबें पढ़ा कि बाद ऐसे गवार औलिया भी सुम्मत में गुजरे हैं कि अल्लाह एक दिन में उनके दिल को 70 मरतबा मोहब्बत की नज़र से देखते थे। जैसे माँ अपने बेटे को बार बार मोहब्बत की नज़र से दिन में देखती है,
जब इधर से वापस आती है फिर बेटे के चेहरे पे नज़र डालती है, ये मेरा बेटा है, मोहब्बत की जैसे देख रही होती है। अल्लाह ताला भी ऐसे संवरे हुए दिल को एक दिन में 70 मर्तबा मोहब्बत की नज़र से देखते हैं। तो हम इस दिल को संवारेंगे तो ये अल्लाह ताला को यहाँ कबूल हो जाएगा। अब शैतान क्या कहता है कि इस दिल पे मेरा कब्जा हो जाए, लिहाजा वो इंसान के ताक में लगा होता है। जरा इंसान इधर उधर मुतवज्जे होता है तो वो दिल के अंदर वस्से डालने शुरू कर देता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, मेरे बंदे जिस तरह अबाबील ने मेरे घर की हिफाजत की थी हाथियों वाले लश्कर से, ये जो शैतान है ना ये भी अबरहा है और ये इस मेरे दिल काबा पे कब्जा करने के लिए आता है। तो तू भी अबाबील की तरह इसके ऊपर ऐसी कंकरियां फेंक कि इसका भूसा निकाल के रख दे। अल्लाह हमारे पास कंकरियां कहाँ है कि हम शैतान का खचूमर निकाल के रख दें। अल्लाह फरमाते हैं, मेरे बंदे तुम जो अल्लाह अल्लाह कहोगे या ला इला इल्लल्लाह की तस्वीर पढ़ोगे ये अबाबील की कंकरियों की मानिंद बन जाएगी और इस शैतान का कचूमर निकाल के रख देगी। हमने अपने दिल पर इस अबरहा को कब्जा नहीं करने देना, ये दिल में ठान लीजिए और अल्लाह अल्लाह का जिक्र करके ला इला इल्लल्लाह का जिक्र करके इस अल्लाह के दिल घर की हिफाजत कर लीजिए, फिर देखिए अल्लाह ताला कितने खुश होते हैं। हमने घरों में देखा कि जो ट्रंक होते हैं ना उनकी कीमत उनके अंदर के सामान के हिसाब से होती है। हमारे घर में इतनी बड़ी बड़ी पेटियां होती हैं जिनमें सर्दियों के लिहाफ और तकिए और कंबल वगैरह रखे होते हैं, उनको ताला भी कोई नहीं लगाता, इसलिए कि उसमें जो चीज़ें हैं वो ज़रा कीमती नहीं है, उनको ताला क्या लगाना। और एक छोटा सा बक्सा होता है जिसको कहते हैं ज्वेलरी बॉक्स, उसमें औरतें अपने डायमंड अपने रिंग अपने जेवरात रखती हैं, उसको भी ताला। फिर उसको जिस बक्से में रखती हैं उसको भी ताला। फिर वो बक्सा जिस कमरे में होता है उस कमरे को भी ताला। फिर वो कमरा जिस घर में होता है उस घर को भी ताला। इतने तालों में वो छोटा सा ज्वेलरी बॉक्स रखा जाता है। औरत सफर से घर वापस आए ना तो सबसे आके वो देखती है मेरा ज्वेलरी बॉक्स तो महफूज है ना, चोरी तो नहीं हुआ। क्यों? उसको बार बार देखती है, उसकी कीमत ज्यादा है, उसमें माल कीमती है, इसलिए उसकी केयर ज्यादा की जा रही है। इसी तरह इंसान का जिस्म एक बक्से की मानिंद है और इंसान का दिल अगर उसमें संवरा हुआ हुआ तो इस बक्से के अंदर सामान कीमती होगा, अल्लाह के यहां बंदे की कदर कीमत होगी। और अगर इंसान के दिल में दुनिया की मोहब्बत भरी हुई है तो दुनिया की तो कीमत अल्लाह के यहां राई के फर के बराबर मच्छर के फर के भी बराबर नहीं है। तो ऐसा बंदा अल्लाह के यहां बेकीमत हो जाता है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह एक मरतबा हजाम के पास तशरीफ ले गए तो हजाम ने देखा कि एक बंदा है पतला दुबला सा और उसके जिस्म के ऊपर मामूली से कपड़े हैं। इतने में एक नवाब आ गया बाल कटवाने के लिए तो हजाम ने इमाम शाफी के बाल काटने की बजाय उस नवाब को पहले बिठा लिया। उसको पता था कि ये मुझे 2-4 दरहम दे देगा और ये फकीर बंदा तो कुछ भी नहीं दे सकेगा, तो उसने उस नवाब को बिठा लिया। इमाम शाफी रहमतुल्लाह बाल कटवाए बगैर वहां से वापस आने लगे तो उन्होंने अपने खादिम से पूछा, भाई तेरे पास कुछ पैसे हैं? उसने कहा, हजरत मेरे पास 300 दरहम है। इमाम शाफी रहमत ने फरमाया, ये 300 दरहम हजाम को वैसे ही दे दो, ये माल का तलबगार था, मैं पहले आया था, मुझे पहले इसको बिठाना चाहिए था, माल की तलब में इसने उस नवाब को पहले बिठाया, ये माल का तलबगार है, 2-3 रियाल की खातिर इसने ऐसा किया, तो 300 रियाल इसको वैसे ही दे दे। फिर वहां से जब चले तो उन्होंने शेर पढ़े, अलैया सियाबुन लौ युबाउ जमीउहा, कि मेरे ऊपर ऐसे कपड़े हैं अगर इन कपड़ों को कोई बंदा बेचे तो ये सारे कपड़े मिलके एक फलूस के बदले कोई नहीं खरीदेगा, एक दरहम के बदले कोई नहीं खरीदेगा,
लेकिन इन कपड़ों के अंदर एक जान है, वो अल्लाह के यहाँ इतनी कीमती है, सारी दुनिया के खजाने मिल जाएं उस जान की कीमत अदा नहीं कर सकते। और यही बात हजरत शाह वली अहमद देहलवी रहमतुल्लाह ने एक मरतबा दिल्ली की जामे मस्जिद में जुम्मे के खुतबे में कही थी, ओ मुगल बादशाह, तुम्हारे खजाने हीरे जवाहरात से और किन किन कीमती पत्थरों से और सोने चांदी से भरे पड़े हैं, लेकिन वलीउल्लाह के सीने में एक दिल है, तुम सारी दुनिया के खजाने इकट्ठे करके लाओ, तुम उस दिल की कीमत अदा नहीं कर सकते। तो जब यह दिल अल्लाह की मोहब्बत से भर जाता है तो अल्लाह के यहां कीमती बन जाता है, फिर सारी दुनिया के खजाने भी इसकी कीमत अदा नहीं कर सकते। चुनाचे एक सहाबी थे अब्दुल्ला ज़ुल्बजादैन रजी अल्लाह तआला अन्हु, जवानी में उनको चचा ने घर से निकाल दिया था तो वह नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में रहने लग गए। उनके दिल में अल्लाह की बहुत मोहब्बत थी क्योंकि उन्होंने सब कुछ छोड़ दिया था अल्लाह के लिए। एक मरतब सफर में उनकी वफात हो गई तो नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा से कहा कि इनको नहला दो और मैं आके इसकी जनाजा पढ़ाऊंगा और इसको कब्र में दफन करूंगा। चुनाचे वो बीमार थे तो नबी अलैहिस्सलाम उनकी इयादत के लिए गए, अबू बकर उमर साथ थे। जब नबी अलैहिस्सलाम गए तो अब्दुल्ला रिलानो लेटे हुए थे तो नबी अलैहिस्सलाम ने उनके सर के नीचे से तकिया उठाया और उनके सर को अपनी मुबारक गोद में रख लिया। ये वो खुश नसीब सहाबी हैं कि जिनकी वफात इस आलम में हुई कि उनका सर नबी अलैहिस्सलाम की मुबारक गोद में था और उनकी निगाहें महबूब के चेहरे पर पड़ रही थी और इस हाल में उनकी रूह को कब्ज किया गया। आका तेरी मेराज के तू लौहो कलम तक पहुंचा, तेरी मेराज के तू लौहो कलम तक पहुंचा, मेरी मेराज के मैं तेरे कदम तक पहुंचा। क्या अल्लाह ने उनको मेराज अता फरमाई थी कि ऐसी शानदार मौत अता फरमाई। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा कराम को अपनी चादर अता फरमाई, फरमाया कि अब्दुल्ला को नहला दो और इसको इस मेरी चादर के अंदर कफन देना। खुशकिस्मती की इंतहा देखिए कि अल्लाह के महबूब ने अपनी चादर अता फरमाई उनके कफन के लिए, जिस बदन को चचा ने नंगा कर दिया था कि तुम मुसलमान हो गए हो, मेरे कपड़े उतारो और निकल जाओ यहां से, अल्लाह ने कहा अब इस बदन को मैं अपने महबूब की चादर से ढांप लूंगा। चुनाचे जब कब्र में दफन करने का वक्त था तो दस्तूर यह है कि जो मैयत का करीबी हो रिश्तेदार वो कब्र में उतरे और उसको कब्र में रखे मैयत को। अब इनका तो कोई रिश्तेदार था नहीं, चुनाचे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इनकी कब्र को मैयत में रखने के लिए मैं कब्र में उतरूंगा। अल्लाह के महबूब हम कब्र के अंदर उतरे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी मैयत को अपने दोनों हाथों में लिया और अपनी अमानत को जमीन के सुपुर्द कर दिया और उनकी मैयत को कब्र में रखते हुए नबी अलैहिस्सलाम ने उनको एक दुआ दी। इस दुआ को सुनकर उमर लानो वजद में आ गए, फरमाया करते थे कि उस लम्हे मेरे दिल में तड़प पैदा हुई, काश अब्दुल्ला की बजाय उमर अल खताब का ये की मैयत होती। तो सहाबा ने पूछा अमीरुल मोमिनीन आखिर नबी अलैहिस्सलाम ने क्या अल्फाज कहे थे, तो बताया कि नबी अलैहिस्सलाम ने उनकी मैयत को कब्र में रखते हुए ये कहा था, ए अल्लाह मैं अब्दुल्ला से राजी हूं, तू भी अब्दुल्ला से राजी हो जाना, ए अल्लाह मैं अब्दुल्ला से राजी हूं, तू भी अब्दुल्ला से राजी हो जाना। तो जब इंसान दिल संवारता है तो अल्लाह के महबूब भी राजी और अल्लाह ताला भी उस बंदे से राजी हो जाते हैं। अब जिक्र की कसरत से इस दिल को हमें संवारना है। बैत होने का असल मकसद यही होता है कि इंसान जिक्र सीखे, रोजाना मुराकबा करे, तस्वीयात करे ताकि दिल मुनव्वर हो जाए। फिर दिल में जब अल्लाह की मोहब्बत आती है तो इंसान फिर नेकी करता है, शौक के साथ नेकी करता है। आप देखें जिनका दिल कहीं अटका होता है ना, वो दिन में एक दफा नहीं पता नहीं कितनी मरतबा फोन पर एक दूसरे से राबता करते हैं। इसी तरह जिसका दिल अल्लाह के साथ अटक जाता है फिर उसका दिल चाहता है मैं नमाज पढ़ूं और अल्लाह के साथ मैं मुलाकात करूं।
ये नमाज अल्लाह ताला से मुलाकात का एक बहाना बन जाती है। हदीस पाक में आता है कि वो बंदा कुरान मजीद पढ़ता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह ताला फरमाते हमदनी अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी हमद बयान की। फिर वो बंदा अगली आयत पढ़ता है, अल्लाह उसका जवाब देते हैं। एक एक आयत बंदा पढ़ता जाता है, अल्लाह एक एक आयत का जवाब देते जाते हैं। जैसे टेलीफोन पे कम्युनिकेशन हो रही होती है ना, एक बंदा बात करता है, दूसरा जवाब देता है, फिर बात करता है। तो यूं समझे कि ये कुरान मजीद अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ हम कलामी होती है बंदे की। और नमाज की हालत में अल्लाह ताला बंदे के सामने तजल्ली फरमाते हैं। चुनाची अगर दिल साफ हो तो दिल की आंखों से इंसान उस तजल्ली को देख सकता है, ये जाहिर की आंखों से नहीं देख सकता, दिल की आंखें देखती हैं, बसीरत से देखता है, बसारत नहीं उसको देख सकती। अब हमारे दिल चूंकि अंधे हैं, हमें नमाज में कुछ नजर ही नहीं आता। शरीयत कहती है अंताबुदल्लाह का अन्ना खतरा, अल्लाह की इबादत ऐसे करो जैसे तुम अल्लाह को देखते हो। तो वही देखने की जो है वो देखना पॉसिबल है, तो शरीयत ने कहा ना कि ऐसे इबादत करो जैसे तुम अल्लाह को देखते हो। मगर कौन देखे, आंख वाला तेरे जोबन का तमाशा देखे, दीदा एक और को क्या आए नजर क्या देखे। दिल अंधा होता है वो अल्लाह को क्या देखेगा, इसलिए हमें नमाज की कैफियत ही नहीं नसीब होती। फिर जब दिल में अल्लाह की मोहब्बत होती है, इंसान नमाज को खुशू-खुजू के साथ अदा करता है। आपने देखा दुनिया में एक दोस्त दूसरे दोस्त को हदिया भेजता है ना, तो किन्नू की टोकरी और अमरूद की टोकरी को भी गिफ्ट पैक करवा के भेजते हैं। हदिया है क्या, किन्नू की टोकरी है और उसको भी गिफ्ट पैक करवाया हुआ है। क्यों जी, महबूब के हाथों में जाए तो महबूब को पैकिंग उसकी अच्छी मिलनी चाहिए। भाई अगर दुनिया लोगों का ये हाल है, तो बंदा जब नमाज को भेजता है तो नमाज को खुशू व खुजू से गिफ्ट पैक करके अल्लाह के हुजूर पेश करता है कि मेरी नमाज भी अल्लाह के हुजूर गिफ्ट पैक में पेश हो जाए, अल्लाह को यह नमाज पसंद आ जाए। इसीलिए फिर पांच फर्ज नमाजें पढ़ने से बंदे के इश्क का जज्बा पूरा नहीं होता, बंदा फिर नफल नमाजों को बहाना बना लेता है अल्लाह से मुलाकात का। मैं इशराक पढ़ रहा हूं, मैं चाश्त पढ़ रहा हूं, मैं अवाबीन पढ़ रहा हूं, तहज्जुद पढ़ रहा हूं, मैं सलातुल हाजत पढ़ रहा हूं, मैं तहियतुल मस्जिद पढ़ रहा हूं, तहियतुल वुजू पढ़ रहा हूं। असल में तो अल्लाह से मोहब्बत की वजह से उसने अल्लाह से हम कलामी करनी थी, अब उसने नफलों को बहाना बना लिया मुलाकात का। हजरत मजलूब रहमतुल्लाह फरमाते हैं बंदगी से हमें तो मतलब है, हम सवाब व अजाब क्या जाने। बंदगी से हमें तो मतलब है, हम सवाब व अजाब क्या जाने, किस में कितना सवाब मिलता है इश्क वाले हिसाब क्या जाने। इश्क वालों को क्या हिसाब किताब का पता कि जी इस नमाज को पढ़ो एक हज एक उम्रे का सवाब मिलेगा। हम लपक पढ़ते हैं, चलो जी हम भी इशराक पढ़ें, हज उम्रे का सवाब मिलेगा। हम सवाब की खातिर नमाज पढ़ते हैं और अल्लाह वाले सवाद की खातिर नमाज पढ़ते हैं। उनको लुत्फ आ रहा होता है, मजा आ रहा होता है, इसलिए वो चाहते हैं कि मैं नमाज पढ़ूं। ये अल्लाह की मोहब्बत बड़ी नेमत है, इसलिए नबी ने सामने दुआ सिखाई अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुब्बका, ए अल्लाह मैं आपसे आपकी मोहब्बत को मांगता हूं। अजीब बात है, आज दुनिया में अल्लाह से माल मांगने वाले बड़े, अच्छी नौकरी मांगने वाले बड़े, खूबसूरत बीवी मांगने वाले बड़े, अच्छा मकान मांगने वाले बड़े, खूबसूरत औलाद मांगने वाले बड़े, दुनिया की इज्जतें मांगने वाले बड़े हैं, अल्लाह से अल्लाह की मोहब्बत करने वाले मांगने वाले बहुत थोड़े हैं। आपने देखा कभी किसी नौजवान को कि रात के आखिरी पहर में अंधेरे में रो रहा हो और अल्लाह से मांग रहा हो, ऐ अल्लाह मैं आपसे आप ही को चाहता हूं, ऐ अल्लाह अपना ताल्लुक दे दीजिए, अपनी मोहब्बत मुझे दे दीजिए, अपनी मोहब्बत मेरे दिल में उतार दीजिए। तमन्ना ही नहीं रही दिलों में। एक वक्त था कि मोमिन का सीना ऐसे होता था जैसे अंगारे अंदर रखे हुए, गर्म होता था। हकीकत खराफात में खो गई,
ये उम्मत रवायात में खो गई, लुभाता है दिल को बयान खतीब, मगर लज्जत शौक से बेनसीब। बसूफी के था खिदमत हक में मर्द, मोहब्बत में यकता अमानत में फर्द। अजम के ख्यालात में खो गया, वो सालिक मकामात में खो गया। बुझी इश्क की आग अंधेर है, मुसलमान नहीं राख का ढेर है। आज का मुसलमान राख का ढेर बन गया, वो अंगारे सारे बुझ गए। अल्लाह की मोहब्बत की गर्मी दिल में नहीं होती, इसलिए सुबह के वक्त आंख ही नहीं खुलती। फजर की नमाज के लिए मस्जिद में आना मुश्किल है। कई मरतबा तो किराए की दुकान होती है जो मस्जिद के दरवाजे के साथ होती है, और बंदा नमाज कदा कर देता है, नमाज ही नहीं पढ़ता, इसलिए कि अंगीठी जो ठंडी है। वरना तो ये सबसे पहले मस्जिद में आता अल्लाह का फर्ज अदा करने के लिए। हम अल्लाह रब्बुल इज्जत से अल्लाह की मोहब्बत को मांगे, अगर ये मोहब्बत हमें नसीब हो गई तो हमारी जिंदगी का मकसद पूरा हो गया। वो लोग मिस्कीन होते हैं कि जो दुनिया में जिंदगी गुजार के चले जाएं और अल्लाह की मोहब्बत का मजा ना चखें। नबी अलैहिस्सलाम ने उस बंदे को मिस्कीन कहा जिसकी बीवी ना हो, इसलिए कि वो बुलूग की लज्जत ही ले सकता। तो नबी अलैहिस्सलाम ने उसको मिस्कीन कहा कि जिसकी बीवी नहीं वो बेचारा मिस्कीन है। इसी तरह जिस बंदे ने दुनिया में अल्लाह की मोहब्बत का मजा नहीं चखा, वो भी इससे बढ़कर मिस्कीन है। दुनिया में ये मजा चख सकते हैं, जिसने दुनिया में ये मजा ना चखा वो फिर बाद में नहीं चख सकेगा। इसलिए अल्लाह से ये दुआ मांगी है कि अल्लाह हमें भी जिंदगी में ऐसा वक्त दिखाए कि हमारा दिल अल्लाह की मोहब्बत का मजा पाए। और ये मुश्किल नहीं है। चुनाचे एक शायर का कलाम है बेदम का, जरा तवज्जो से सुनिए। बेखुद किए देते हैं अंदाज़े हिजाबाना, आ दिल में तुझे रख लूं ऐ जलवे जानाना। जी चाहता है भेजूं तोहफे में उन्हें आंखें, जी चाहता है भेजूं तोहफे में उन्हें आंखें, दर्शन का तो दर्शन हो नजराने का नजराना। क्यों आंख मिलाई थी, क्यों आग लगाई थी। जिस बंदे की कैफियत बंद हो ना, जिस पर कब्ज की कैफियत तारी हो, वो उस कैफियत में अगर ये शेर पढ़े ना तो अजीब मजा आता है। इसलिए कि जिस बंदे के दिल में अल्लाह की मोहब्बत आती है ना, वो अद खुद नहीं आ जाती, पहले अल्लाह उसको पसंद करते हैं तब उसके दिल में मोहब्बत आती है। युहिब्बुहुम व युहिब्बुनहू, कुरान मजीद ने कह दिया पहले अल्लाह बंदे से मोहब्बत करते हैं फिर बंदा अल्लाह से मोहब्बत करने वाला बन जाता है। तो इसका मतलब यह कि जिस बंदे के दिल में अल्लाह की मोहब्बत हो, यह इस बात की दलील है कि अल्लाह उससे मोहब्बत फरमाते हैं। तो शायर कहता है क्यों आंख मिलाई थी, क्यों आग लगाई थी, अब रुख को छुपा बैठे करके मुझे दीवाना। क्या लुत्फ है माशर में मैं शिकवे किए जाऊं, क्या लुत्फ माशर में मैं शिकवे किए जाऊं, वो हंस के कहे जाएं दीवाना है दीवाना। अल्लाह हमें भी ऐसी दीवानगी वाली अपनी मोहब्बत अता फरमाए। अमीर खुसरौ रहमतुल्लाह अलैह का जरा कलाम सुनिए, क्या खूबसूरत अशार कहे हैं उन्होंने, फारसी का कलाम है। फरमाते हैं जान दे तन बुरदी वदर जानी हनूद, ए महबूब आपने मेरे जिस्म से मेरी जान तो निकाल दी और खुद आप मेरी जान बन गए। मेरे जिस्म से जान तो निकाल दी और खुद आप मेरी जान बन गए। जान दे तन बुरदी वदर जानी हनूद, दर्द हा दादी वदर मानी हनूद,
ऐ महबूब आपने मुझे दर्द अता फरमा दी और इसकी दर्द की दवा भी तो आप खुद ही हैं। आशिकारा सीधा अम्बिश गाफती, महबूब आपकी पलकों के तीर ने मेरे सीने को चीर के रख दिया। वह हम चुना दर सीधा पिनहानी हनूद, और इस चीरे हुए सीने में महबूब आप ही तो छुप के बैठे हुए हैं। मुल्क दिल कर दी खराब ते गनाज, ए महबूब आपने नाज की तलवार से मेरे दिल को वीरान कर दिया। इससे पहले मेरे दिल में हजारों मोहब्बतें थीं, माल की भी मोहब्बत, सोने की भी मोहब्बत, हुस्न की भी मोहब्बत, फलां की भी मोहब्बत, मेरा दिल भरा हुआ था मोहब्बतों से। तेरी नाज की तलवार ऐसे चली कि सब मोहब्बतों को अल्लाह आपने उसमें से निकाल के रख दिया, तो आपने मेरे दिल के मुल्क को वीरान कर दिया। वह अंदरी वीरान सुल्तानी हनूद, और ए महबूब इस वीराने में अभी भी हुक्मरानी और सुल्तानी तो आप ही की है। कीमत खुद हर दो आलम गुफ्ताई, ए महबूब आपने अपने वसल की कीमत दो आलम बताई है कि न दुनिया की ख्वाहिश हो न कोई आखरत की। कीमत खुद हर दो आलम गुफ्ताई, निरख बाला कुन के अर्जानी हनूद, ए महबूब कीमत बढ़ा दीजिए, आपने तो वसल की कीमत बहुत थोड़ी बताई है। ये दोनों जहान की तमन्नाओं को दिल से निकाल देना कौन सी बड़ी कीमत है, आपकी वसल के लिए तो हम बहुत कुछ और भी कुर्बान कर सकते हैं। तो जिनके दिल में अल्लाह की मोहब्बत होती है वो यूं सब कुछ अल्लाह के लिए कुर्बान करने को तैयार होते हैं। अब कुछ अरबी के भी अशआर सुन लीजिए, चूंकि उलमा तुलबा काफी हैं, उम्मीद है कि वो अरबी के इन अशआर को ज्यादा समझेंगे और इंजॉय करेंगे। शायर कहते हैं, वल्लाही मा तलात शम्सुम वला गरबत इल्ला व अंत फी कल्बी व वस्वासी। अल्लाह की कसम, न कभी सूरज तुलू हुआ और न कभी सूरज गुरूब हुआ, मगर ए महबूब मेरे दिल में और मेरी सोच में हर वक्त तू ही तो होता ही है। वल्लाही मा तलात शम्सुम वला गरबत इल्ला व अंत फी कल्बी व वस्वासी, वला जलस्तु इला कौमिन उहद्दिसुहुम इल्ला व अंत हदीसी बैन जुल्लासी। और अल्लाह की कसम, मैं कभी दोस्तों की मजलिस में जाकर नहीं बैठा, मगर उन दोस्तों की मजलिस में ए महबूब मैं आप भी के तो बैठ के तज़किरे कर रहा होता हूं। वला ज़कर तुका महजूनम वला तरबन इल्ला व हुब्बुका मकरूनम बेअनफासी। अरे महबूब, मैंने कभी खुशी में या गम के हाल में आपको याद नहीं किया, मगर मेरी सांसों में तेरी मोहब्बत ही तो लिपटी हुई होती है। वला हमम तु बिशुर्बिल माई मिन आतशिन इल्ला रअईतु ख्यालम मिन कफिल कासी। और महबूब, प्यास की शिद्दत के आलम में मैंने कभी प्याले से पानी को नहीं पिया, मगर उस प्याले के अंदर मैं तेरी तस्वीर ही को तो ढूंढ रहा होता हूं। क्या मोहब्बत होगी उसके दिल में जो कहता है कि मैं प्यास की शिद्दत में जब पानी पीता हूं तो प्याले के पानी में महबूब आपकी तस्वीर को तलाश कर रहा होता हूं। अल्लाह हमें भी अपनी ऐसी सच्ची मोहब्बत अता फरमा दे। दुनिया में बाद ऐसे लोग गुजरे कि वाकई उन्होंने अल्लाह की मोहब्बत का हक अदा कर लिया, जैसे सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम। अल्लाह उनके बारे में फरमाते हैं, वह इब्राहिम अल्लज़ी वफ़ा, और इब्राहिम मेरा बड़ा वफादार निकला, उसने वाकई अल्लाह से ऐसे मोहब्बत की जैसे करनी चाहिए थी, अपना दिल अल्लाह को दे दिया।
किताब में वाक़या लिखा है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी बकरियां चराते हुए जा रहे थे, करीब से एक आदमी गुजरा और उसने अल्लाह ताला की तारीफ़ की, सुभान ज़िल मुल्क वल मलकूत, सुभान ज़िल इज़्ज़ती वल अज़मती वल हैबती वल कुदरती वल किब्रिया वल जबरूत। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बड़ा अच्छा लगा कि मेरे महबूब की तारीफ़ कर रहा है ये। दिल ने कहा कि ए खलील, ये अल्लाह की तारीफ़ करता रहे और तू सुनता रहे। उसको कहा, ए भाई ज़रा एक मरतबा ये अल्फाज फिर रिपीट कर देना। उसने कहा, जी इसके बदले क्या देंगे? फरमाया, भाई आधा रिवर्ड मैं तुम्हें दे दूंगा। उसने फिर ये अल्फाज पढ़ दिए। जब पढ़ दिए तो फिर दिल मचल गया, ए भाई एक मरतबा और ये अल्फाज कह दे। उसने कहा, जी अब क्या देंगे? भाई मैं बाकी आधा रिवर्ड भी आपको दे दूंगा। उसने फिर पढ़े, दिल मचल गया। दिल ने कहा, होती रहे सना तेरे हुस्न जमाल की, ए महबूब ये आपके हुस्न जमाल की तारीफ करता रहे और मैं खलील इसको सुनता रहूं। ए भाई एक मरतबा और कह दे। उसने कहा, अब तो आपके पास रिवर्ड भी नहीं, अगर मैं ये अल्फाज कहूंगा तो इसके बदले क्या देंगे? तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, भाई आपको बकरियां चराने वाले की जरूरत होगी, मैं तुम्हारी बकरियां चरा दिया करूंगा, तुम ये अल्फाज एक मरतबा और सुना दो। उस बंदे ने कहा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुबारक हो, मैं अल्लाह का फरिश्ता हूं, अल्लाह ने भेजा था, जाओ मेरे खलील के सामने मेरी तारीफें करो और फिर देखो वो मेरे नाम की क्या दाम लगाता है। तो जिनके दिल में मोहब्बत होती है वो तो यूं अपनी जान का नजराना पेश करने के लिए तैयार होते हैं। हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह ने किसी किताब में लिखा है कि जिस बंदे ने पूरी जिंदगी में एक मरतबा मोहब्बत से अल्लाह का नाम लिया, जिस बंदे ने पूरी जिंदगी में एक मरतबा मोहब्बत से अल्लाह का नाम लिया, ये अल्लाह का नाम जो एक दफा उसने लिया, ये अमल कभी ना कभी इसके लिए जहन्नम से निकलने का सबब बन जाएगा। तहलका सा मचा देती है अरशे आसमानी में, तहलका सा मचा देती है अरशे आसमानी में, जवानी जब मोहब्बत से खुदा का नाम लेती है। जब कोई नौजवान आदमी मोहब्बत से अल्लाह का नाम लेता है तो आसमानों पे तहलका मच जाता है, फरिश्ते हैरान होते हैं, ये कौन बंदा है जो इतनी मोहब्बत से अल्लाह का नाम ले रहा है। एक मरतबा अल्लाह को दिल की गहराइयों से पुकार लीजिए, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। चुनांचे इस दुनिया में जो लोग अल्लाह से मोहब्बत करेंगे उनको जो इनामात मिलेंगे वो तो अपनी जगह, एक इनाम अनोखा होगा कि अल्लाह उनको बिला हिसाब जन्नत अता फरमाएंगे। इमाम गजाली रहमत ने इसकी बड़ी तफसील लिखी है, वो फरमाते हैं अल्लाह ताला फरिश्ते को फरमाएंगे, ऐलान करो ऐनल मुहिब्बीन, मुझसे मोहब्बत करने वाले कहाँ हैं? तो खरब खरब लोग होंगे जो अर्श के करीब हो जाएंगे। फरिश्ता पूछेगा, भाई आप अल्लाह से मोहब्बत करने वाले लोग कैसे? वो कहेंगे, हम तो दीन पे जिंदगी गुजारते थे, सर के बालों से पांव के नाखनों तक सुन्नत की पैरवी करते थे और इस इंतजार में थे कब मौत आए और हमें जन्नत में अल्लाह का दीदार मिले। हम तो अल्लाह की याद में जिंदगी गुजार के आए हैं, हम तो जमात का काम करते थे, दावत तबलीग का काम करते थे, जिक्र का काम करते थे, हम तो इकामत दीन वाला काम करते थे, पूरी जिंदगी हमने इसी इंतजार में गुजारी, हम अल्लाह से मोहब्बत करने वाले नहीं तो कौन है? हम तो रात को तहज्जुद में जागा करते थे और अल्लाह के सामने मुसल्ले पे आंसू बहाया करते थे, हमारे दिल तो अल्लाह की मोहब्बत से भरे हुए थे, हम अल्लाह की मोहब्बत में जिंदगी गुजार के आए हैं। फरिश्ता अल्लाह ताला से पूछेगा, या अल्लाह ये सारे लोग ये दलील दे रहे हैं? अल्लाह फरमाएंगे, फरिश्ते ये लोग सच कह रहे हैं, ये मेरी याद में ही जिंदगी गुजारने वाले लोग हैं, अब इन सबको कह दो कि ये बिला हिसाब जन्नत चले जाएं, मुझे इनसे हिसाब लेते हुए हया आती है। बुल्ले शाह रहमतुल्लाह ने अजीब शेर कहा,
फरमाते हैं कोरे कागज किताब ना दे, अगर साफ कागज हो और मैं उसकी जिल्द बना दूं किताब की तरह तो उसको किताब तो कोई नहीं ना कहेगा, उस पर तो लिखा हुआ ही कुछ नहीं। कोरे कागज किताब ना होंदे ते सारे फुल गुलाब ना होंदे थे, कोरे कागज किताब ना होंदे ते सारे फुल गुलाब ना होंदे, ते जेकर यारी लाइए बुलिया ते यारा नाल हिसाब ना होंदे। और अगर ए बुल्ले शाह किसी से यारी लगाए तो फिर यारों से हिसाब लेते हुए हया आती है। जब बंदे को यारों से हिसाब लेते हुए हया आती है तो जो बंदा दुनिया में अल्लाह से मोहब्बत करेगा अल्लाह को क्यामत के दिन उसका हिसाब लेते हुए हया आएगी। अल्लाह फरमाएंगे मेरे बंदे बिला हिसाब जन्नत में चले जाओ। आपके इस इलाके के करीब एक बुजुर्ग गुजरे हैं हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह, सराय की जुबान में उनका कलाम बहुत खूबसूरत है और इतना अल्लाह की मोहब्बत में डूबा हुआ है कि इंसान हैरान हो जाता है। वो फरमाते हैं होर कहानी मूल न भाणी, और कोई कहानी मुझे अच्छी नहीं लगी। होर कहानी मूल न भाणी, अलिफ ही को हिम बस वे मियां जी। अलिफ से मुराद अल्लाह, ए मियां जी मुझे एक अल्लाह ही काफी है, इसके सिवा कोई और कहानी मुझे अच्छी नहीं लगती। होर कहानी मूल न भाणी, अलिफ ही को हिम बस वे मियां जी, बेते दी में कुलोड़ नकाई। यानी अलिफ से मुराद अल्लाह और जो माँ सिवा है उसको सबको बेते कह दिया। बेते दी में कुलोड़ नकाई, अलिफ ले दिल खस वे मियां जी। ए मियां जी मुझसे तो अलिफ ने मेरा दिल ही छीन लिया है। होर कहानी मूल न भाणी, अलिफ ही को हिम बस वे मियां जी, बेते दी में कुलोड़ नकाई, अलिफ ले दिल खस वे मियां जी। इश्कू मूल फरीद न फिरसूं, ए गुलाम फरीद मैं अल्लाह के इश्क से पीछे नहीं हटूंगा, मैं अल्लाह के साथ इश्क वाली बात को नहीं छोड़ूंगा। इश्कू मूल फरीद न फिरसूं, रोज नवी हिम चस वे मियां जी। ए मियां जी इस अल्लाह की मोहब्बत का रोज एक नया मजा है जो अल्लाह मुझे अता करते हैं, मैं इसको क्यों छोड़ूं। तो जो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं उनको यूं अल्लाह की जो है ना चस अता फरमा देते हैं मोहब्बत की। फिर सारी मोहब्बत दुनिया से इंसान दिली तौर पे बेगाना हो जाता है और अल्लाह का दीवाना हो जाता है। पंजाबी में कहते हैं चुल्ले ते धूम आइया, एक चंगा तू लगने दुआ फेर भी तू आइया। कि एक तो ए महबूब आप मुझे प्यारे लगते हैं, और अगर पूछो के दूसरे नंबर पर तो महबूब दूसरे नंबर पे भी तू ही मुझे प्यारा लगता है। इश्क खुदा यारो नार गदब दी, इश्क खुदा यारो नार गदब दी, ते वेखो किस्मत विच वंज पई हां ते सड़ भुज गई हां। ख्वाजा गुलाम फरीद रहमत का कलाम। इश्क खुदा यारो नार गदब दी, ते वेखो किस्मत विच वंज पई हां ते सड़ भुज गई हां। चोला बुरका सबर द मेरे,
हो गया थैया थैया ते चुप कर गई हां, मां प्यो वीर भी याद न मैकू ते उतु ताने देवण सैया ते सेंदी रही हां। यानी अब अल्लाह की मोहब्बत मुझ पर इतनी गालिब आ गई कि मुझे अब अपने रिश्तेदार ही याद नहीं आते, मां प्यो वीर भी याद न मैकू ते उतु ताने देवण सैया ते सेंदी रही हां। गुलाम फरीद ए आख सजन नू मैं तदर तैडे ते पई हां ते जय हो जई हां। गुलाम फरीद ए आख सजन नू मैं तदर तैडे ते पई हां ते जय हो जई हां। आज हम भी इस महफिल में अल्लाह के सामने यही फरियाद करते हैं कि अल्लाह बस आज हम अपने घरों से आ गए, इस महफिल में बैठ गए, अब हम आपके दर पे पड़े हैं, आप हमें दिए बगैर खाली ना वापस लौटाइए। क़यामत के दिन अल्लाह ताला जब पूछेंगे कि मेरे बंदे तुम मुझसे मोहब्बत क्यों नहीं करते थे, तो भाई एक बात तो है ना, हम इतना तो कह सकेंगे ऐ अल्लाह हमने डेरा गाजी खान की एक मजलिस में आपसे आपकी मोहब्बत मांगी तो थी, देनी तो आप ही ने थी ना, वो तो आपके खजाने की नेमत है। अज खुद तो कोई बंदा अपने दिल में अल्लाह की मोहब्बत पैदा नहीं कर सकता, ऐ अल्लाह इतनी बात पक्की है हमने बड़े इखलास के साथ बड़े दिल की चाहत के साथ आपसे आपकी मोहब्बत मांगी थी, ऐ अल्लाह आप हमारे दिलों को अपनी मोहब्बत से भर देते तो हम भी आपकी मोहब्बत में जिंदगी गुजारने का मजा पा लेते। मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह यही हमारा जो अमल है ना अल्लाह के यहाँ बख्शिश का जरिया बन जाएगा, फरिश्ते गवाही देंगे अल्लाह आपके बंदों ने आपसे आपकी मोहब्बत मांगी थी, रो रो कर मांगी थी, सवाल किए थे, ऐ अल्लाह देना तो आप ही ने था। तो इसलिए हम अपनी बात को यहीं पर खत्म करते हैं और मुराकबा करके उसके बाद इंशाल्लाह दुआ मांगेंगे और अल्लाह से अल्लाह की मोहब्बत का सवाल करेंगे। आज दुआ से पहले हम तौबा के कलिमात पढ़ लेते हैं ताकि जिंदगी के पिछले गुनाहों से हमारी जान छूट जाए। ये कलिमात सच्चे दिल के साथ पीछे पीछे पढ़ते जाइए, मर्द भी पढ़ें और अगर औरतों तक आवाज जा रही है तो वो भी वहीं बैठे पढ़ लें, और अगर कुछ लोग दूर शहरों में या मुल्कों में बैठे नेट के ऊपर ये बातचीत सुन रहे हैं तो वो भी ये कलिमात पढ़ सकते हैं, इंशाअल्लाह वो भी इन कलिमात के पढ़ने में इस अमल में शरीक हो जाएंगे। पढ़िए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिरि والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه इकरारुम बिल लिसाने व तस्दीकुम बिल क़ल्ब, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन
واتوب الیہ برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ان کلمات کو پڑھنے سے ہم تو وتائب ہو چکے ہیں، چند معمولات ہیں جن کو باقاعدگی سے کریں گے تو اللہ تعالیٰ دل کو منور کریں گے۔ پہلا عمل 100 مرتبہ استغفار صبح شام پڑھنا، دوسرا عمل 100 مرتبہ درود شریف صبح شام پڑھنا، تیسرا عمل قرآن مجید کی تلاوت روزانہ کرنا۔ ایک پارہ ہو تو بہت اچھا، مشکل ہو تو آدھا پارہ صحیح، کوئی آدھا پارہ بھی نہیں پڑھ سکتا تو ایک پاؤ ایک ربو پڑھ لے، اگر کوئی ایک ربو بھی نہیں پڑھ سکتا تو ایک صفحہ پڑھ لے، مگر قرآن مجید کو پڑھے بغیر دن نہیں گزرنا چاہیے۔ پھر چوتھی بات کہ لیٹے بیٹھے چلتے پھرتے ہر وقت دل میں اللہ کو یاد رکھیں، اس کو کہتے ہیں ہتھکارول دل یارول، ہاتھ کام کاج میں مصروف اور دل اللہ تعالیٰ کی یاد میں مصروف۔ اور پانچویں چیز ہے مراقبہ۔ مراقبے کا طریقہ بہت آسان ہے کہ نماز پڑھ پہ جب آپ فارغ ہوں تو تھوڑی دیر اللہ سے لو لگا کے بیٹھیں کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے، میرے دل میں سما رہی ہے، میرے دل کی ظلمت اور سیاہی دور ہو رہی ہے، اور میرا دل اللہ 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 یہ میرا دل کہہ رہا ہے۔ انشاءاللہ 10-15 منٹ کا مراقبہ دل کو منور کر دے گا اور آپ اس کے اثرات کو خود محسوس کریں گے۔ ابھی تھوڑی دیر کے لیے سب حضرات مراقب ہو جائیے، آنکھوں کو بند کر لیجئے، سر کو جھکا لیجئے، دنیا اور جو کوئی دنیا میں ہے اس سے ہٹ کٹ کے اللہ کی یاد میں ڈوب جائیے۔ تکڑی گھت کے تول نماہی تے اسی ڈاڑے ایباں بھرے، تکڑی گھت کے تول نماہی تے اسی ڈاڑے ایباں بھرے، در آیاں دی لاج تہانوں چاہے کھوٹے تے چاہے کھرے، در آیاں دی لاج تہانوں تے نہ کرو پرے پرے، غلام فریدہ پلے عیب ہزاراں تے کوئی مان کس تے کرے۔ نہ میں سوہنی تے نہ گن پلے تے میں سائنوں کیویں مناواں، چارے لڑ میرے چکنا لتھڑے تے میں کیڑا مل مل دھوواں، سابن تھوڑا تے میل گھنیری تے میں بے پتنا تے رواں، غلام فریدہ کوئی وس نہ چلدا تے میں ہنجواں دے ہار پرواں۔ اللہ
ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दुआ करो। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما ہمارے عیبوں کی پردہ پوشی فرما اللہ اپنے عشق کی آتش ہمارے سینوں میں پیدا فرما ہمارے انگ انگ روئے روئے سے اپنے ذکر کو جاری فرما ہڈی ہڈی بوٹی بوٹی میں اپنی یاد کو پیدا فرما اے اللہ جو گناہ ہم نے دن میں کیے معاف فرما جو راتوں میں کیے ہیں معاف فرما اللہ جو گناہ محفلوں میں کیے ہیں معاف فرما اللہ جو گناہ تنہائیوں میں کیے ہیں معاف فرما اللہ جو گناہ ہمیں یاد ہیں وہ بھی معاف فرما اللہ جو گناہ کر کے بھول چکے ہیں وہ بھی معاف فرما اللہ آپ کے محبوب نے آپ کا در دکھلایا یہ بھی بتلا دیا کہ اس در کے سوا کوئی دوسرا در نہیں اللہ ہم آپ کے سامنے ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہیں اللہ رحم و کرم والے معاملے فرما اللہ رات کے اس وقت میں دنیا کے بادشاہوں نے بھی اپنے دروازے بند کر لیے اللہ آپ کا دروازہ اب بھی کھلا ہے اللہ رحم و کرم والے معاملے فرما اللہ خالی ہاتھ نہ لوٹا اے اللہ کبھی بھی اپنے در سے دور نہ فرما اللہ نفس و شیطان کے حوالے نہ فرما اللہ کبھی بھی ہمیں ناقدروں کے حوالے نہ فرما اللہ کبھی بھی ہمیں ظالم اور دشمنوں کے حوالے نہ فرما ہمیشہ اپنی سرپرستی والا معاملہ فرما اللہ اس سے پہلے کہ ہماری ظاہر کی آنکھیں بند ہو جائیں اللہ من کی آنکھیں کھلنے کی توفیق عطا فرما اللہ اس سے پہلے کہ لوگ ہمیں کلمہ پڑھائیں اللہ اپنے اختیار سے کلمہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما اللہ اس سے پہلے کہ لوگ ہمیں غسل دیں اللہ غسل توبہ کی توفیق عطا فرما اللہ اس سے پہلے کہ لوگ ہمیں کفن پہنائیں اللہ تقوی کی پوشاک پہننے کی توفیق عطا فرما اللہ اس سے پہلے کہ ہماری نماز جنازہ پڑھی جائے اللہ نماز کی حضوری نصیب فرما سجدے کا سرور نصیب فرما رات کے آخری پہر کی مناجات کی لذت نصیب فرما ایمان حقیقی کی حلاوت نصیب فرما اے اللہ اس سے پہلے کہ قیامت والے دن آپ کے سامنے پیشی ہو اللہ اپنی بارگاہ میں قبولیت عطا فرما اللہ ہمارے دلوں میں اپنی محبت کو پیدا فرما اللہ دنیا کی محبت کو ہمارے دلوں سے ختم فرما اللہ ہم آپ کے سامنے اپنے دلوں کو پیش کرتے ہیں اللہ ہمارے دلوں میں اپنی محبت کو پیدا فرما اللہ کرم والے معاملے فرما اللہ ہمیں اپنے عاشقین بندوں میں شامل فرما اللہ دور قریب سے جتنے لوگ یہاں پر آئے اللہ سب کی دلی نیک تمناؤں کو قبول فرما اللہ ہم سب کو بری نظر سے محفوظ فرما برے اثر سے محفوظ فرما جادو ٹونے سے حفاظت فرما برا چاہنے والوں کی برائی سے حفاظت فرما دوستی کے رنگ میں دشمنی کرنے والوں سے حفاظت فرما اے اللہ ہمارے تینوں حرم کی حفاظت فرما دعوت و تبلیغ کے کام کی حفاظت فرما مدارس عربیہ کی حفاظت فرما جہاں اللہ اللہ ہوتی ہے ان خانقاہوں کی حفاظت فرما اقامت دین کے کوششوں کی حفاظت فرما اللہ پوری دنیا میں جہاں بھی مسلمان موجود ہیں اللہ تمام مسلمانوں کے جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما اللہ ہمارے اس پیارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما اللہ اس ملک کو دین کا قلعہ بنا اے اللہ اس ملک کے جو دشمن ہیں ان کو ہدایت نصیب فرما جن کی قسمت میں ہدایت نہیں اللہ چن چن کے نیست و نابود فرما چن چن کے دفع دل فرما اے اللہ ہماری سرحدات کی حفاظت فرما اللہ جو بھی ہماری ضروریات ہیں اللہ اپنے غیبی خزانوں سے پورا فرما اللہ جو اولاد نرینہ کے طلبگار ہیں اللہ ان کو اولاد نرینہ عطا فرما نیک صالح متقی اولاد نصیب فرما جو صاحب اولاد ہیں اللہ ان کی اولادوں کو نیکوکار بنا فرما بردار بنا والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اللہ جن گھروں میں جوان بچے بچیاں موجود ہیں اللہ ان کے مستقبل کو روشن فرما والدین کے لیے فرض ادا کرنے آسان فرما اللہ جو بیمار ہیں
अल्लाह उनको शिफाए कामला अजला मुस्तमिला दाइमी नसीब फरमा। अल्लाह उनकी दवाओं में शिफा अता फरमा, खाने पीने में शिफा अता फरमा। अल्लाह जाहिरी और बातनी हर बीमारी से शिफाए कामला अता फरमा। अल्लाह जो कर्ज में डूबे हुए हैं कर्ज की अदायगी की सबील पैदा फरमा। अल्लाह जो रोजगार की वजह से परेशान है अल्लाह उनको हलाल पाकीजा तैयब वाफिर बरकत वाला आसान रोजगार अता फरमा। अल्लाह जो जिस वजह से परेशान है अल्लाह उनकी परेशानियों को खुशियों में तब्दील फरमा। अल्लाह हमारे अजीज व अकारिब मशायख जो फौत हो गए अल्लाह उनकी मगफिरत फरमा, जिनकी आपने मगफिरत कर दी कुर्ब के आला तरीन दरजात अता फरमा। अल्लाह मुजम्मिल साहब रहमतुल्लाह अलैह इस दुनिया से रुखसत हुए अल्लाह उनकी आगे की मंजिलों को आसान फरमा। अल्लाह उनकी कब्र पर करोड़ों रहमतें नाजिल फरमा। अल्लाह उनकी मौजूदगी की वजह से जो बरकतें और रहमतें थी अल्लाह उनको दवाम नसीब फरमा। अल्लाह जो पीछे रहने वाले लोग हैं उनकी औलाद हैं अल्लाह उनको सब्र जमील अता फरमा, उस सब्र पर अजर अजीम नसीब फरमा। अल्लाह हजरत मौलाना मुदस्सर साहब पर जो जिम्मेदारी डाली गई अल्लाह उस जिम्मेदारी को निभाने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह उनके फैज को आलम के कोने कोने तक पहुंचा। अल्लाह हमारी इन दुआओं को अपनी रहमत से कबूल फरमा, जो मांगना था नहीं मांग सके अल्लाह आप जानते हैं हमें वो भी अता फरमा। अल्लाह हमने अपनी औकात के बकदर मांगा अल्लाह हमें अपनी शान के मुताबिक अता फरमा। हमारी इन दुआओं को अपनी कबूल फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिही व असहाबिही अजमाईन बिरहमतिक।